रेपतर उपखंड क्षेत्र के नागानी, अनादरा, डबानी सहित आसपास के गांवों में शाम इंद्रदेव जमकर मेहरबान हुए। अचानक बदले मौसम के बीच हुई झमाझम बारिश ने क्षेत्र को तरबतर कर दिया। कुछ देर तक हुई तेज बारिश से सड़कों पर पानी बह निकला और चारों ओर ठंडक का एहसास होने लगा। पिछले 2 दिनों से लगातार बढ़ रही उमस और गर्मी से परेशान लोगों ने बारिश के बाद राहत महसूस की। हालांकि बारिश थमने के कुछ समय बाद उमस ने फिर से लोगों को परेशान करना शुरू कर दिया। बारिश किसानों के लिए भी राहत भरी साबित हुई। खेतों में फसल की तैयारी को लेकर जुताई का कार्य चल रहा था। ऐसे में समय पर हुई बारिश से मिट्टी में नमी बढ़ी, जिससे बुवाई कार्य में तेजी आने की उम्मीद है।